समस्त गुड मॉर्निंग। आज ये वीडियो में आपको रेलवे चाकरी विषय डिटेल्स कहि। देखो बहुत गुड़ी रेलवे चाकरी बाहरी तार फर्म आरंभ तरीके देखूँ। देखो मैं देखा दूसरी 28/6/2025 आप फर्मटा आप्लाय करेंगे। और शेष तारीख है 28/7/2025। आप्लिकेसन फी पेमेंट शेष तारीख है 30/7/2025। देखो कौन कौन पोस्ट बाहरी। टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल बाहरी 123टी। टेक्नीशियन ग्रेड 3 भाई देखूँ 6055टी। टोटाल बाहरी देखूँ 6238टी। देखूँ एज लिमिट के रखा देखूँ मिनिमम बयस 18 वर्ष हो। टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल सर्वाधिक 33 वर्ष हो। देखूँ से टेक्नीशियन ग्रेड 3 देखूँ मिनिमम बयस 18 वर्ष हो। सर्वाधिक 30 वर्ष हो। जदि आप बयस या अधिक होते आप रिलैक्सेशन एज अनुसार फर्म आप्लाय करेंगे। रिलैक्सेशन टेबुल द्वारा देखूँ ये देखूँ मेडिकल फिटनेस हम टेस्ट हम तार क्राइटेरिया द्वारा देखूँ ये देखूँ रिलैक्सेशन टेबुल। टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल देखूँ जब आप SC ST कैटेगरी जाऊँ आप 5 वर्ष रिलैक्सेशन मिल। जब आप OBC कैटेगरी जाऊँ 3 वर्ष मिल। देखूँ जब आप एक्स सर्विसमैन कि पर्सन डिजेबिलिटी आपको रिलैक्सेशन मिले दिया। देखूँ ये दिया देखूँ टेक्नीशियन ग्रेड 3 देखूँ जब आप SC ST कैटेगरी जाऊँ 5 वर्ष मिल। OBC कैटेगरी जाऊँ 3 वर्ष से एक्स सर्विसमैन पर्सन डिजेबिलिटी रही। देखो डिटेल्स कहले बहुत बड़ा लंग वीडियो टोटल 70 पेज रही एडवर्टाइजमेंट। जब आप पकड़ा चाहते प्रथम जो एडवर्टाइज डाउनलोड करूँ भलसे पढ़ी आप्लाय करूँ। ये देखो ये आप जो फर्म टी पकेबे आप्लिकेसन फी पेमेंट करा पड़ो। देखो जनरल कैटेगरी जो मैंने जाऊँ 500 टका फी पेमेंट करा पड़ो। आ जो मैंने SC ST कि एक्स सर्विसमैन ट्रांसजेंडर EBC कैटेगरी जाऊँ से 250 टका फी पेमेंट करा पड़ो। जब आप एग्जाम दौरान जनरल मैंने से देखूँ 400 टका फेरस्त मिल। जो मैंने SC ST ट्रांसजेंडर EBC कैटेगरी जाऊँ से 250 टका फेरस्त मिल। जब आप एग्जाम अटेंड कर एग्जाम देवे ना ताल कौन फी पड़ो माने फेरस्त मिल ना। देखो ये नुआ गोटे EBC फैमिली इनकम 50,000 कम होता आवश्यक। जो मैंने EBC कैटेगरी जाऊँ फैमिली इनकम 50,000 कम होता आवश्यक। देखो डिटेल दिखाई देखो डिटेल दिखाई EBC कौन कौन थे EBC कैटेगरी जी डिटेल दिखाई देखो देखो ये जो पोस्ट बाहर शिक्षा योग्यता कौन तले दिखाई देखा दूसरी बहुत पेज रही थोड़ा 70 पेज। तलू देखा देखो देखो कौन कौन क्वेश्चन एग्जाम पड़ो। देखो एग्जाम पैटर्न द्वारा देखो आपर 100 मार्क क्वेश्चन आसो। डिटेल जेनरल अवेयरनेस आसो 10 मार्क 10टी क्वेश्चन। देखो रिजनिंग पड़ो देखो 15टा क्वेश्चन 15 मार्क। आप कंप्यूटर पड़ो देखो कंप्यूटर एंड एप्लिकेशन पड़ो 20टा क्वेश्चन 20 मार्क। मैथमेटिक्स पड़ो 20टा क्वेश्चन 20 मार्क। बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग 35टा क्वेश्चन पड़ो 35 मार्क। टोटाल 100 मार्क एग्जाम हम। ये टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल डिटेल दिए देखूँ देखो गोटे एग्जाम देखो भलसे देखो ये एग्जामिनेशन पैटर्न दिया देखो आप नेगेटिव मार्किंग अच्छी देखो 3टा जब आप भूल कर 1 मार्क कटिज। CBT एग्जाम हम से आप प्रिपरेशन करूँ।
देखो ये दिया टेक्नीशियन ग्रेड 3 पे देखो मैथमेटिक्स पड़ो 25टा क्वेश्चन 25 मार्क। रिजनिंग पड़ो देखो 25टा क्वेश्चन 25 मार्क। जनरल साइंस पड़ो 40टा क्वेश्चन 40 मार्क। जनरल अवेयरनेस पड़ो 10टा क्वेश्चन 10 मार्क। टोटाल 100टा क्वेश्चन 100 मार्क। डिटेल दिया देखो ये अनुसार आपने प्रिपरेशन करेंगे किपर आप्लाय करेंगे। देखो ऑनलाइन मोड रे आपने फॉर्म अप्लाई करेंगे किपर आप्लाय करेंगे तार दिखाई देखो स्टेप बाय स्टेप दिखाई आपने पछे पढ़ी अप्लाई करेंगे। केते साइज फोटो सिग्नेचर लोड करेंगे डिटेल दिखाई देखो देखो आपंकर जो अप्लाई करेंगे तो वेबसाइट दिया देखो आपने कौ बोर्ड अप्लाई करेंगे तो वेबसाइट दिया से अनुसार आप अप्लाई करेंगे। देखो ये दिखाई शिक्षा योग्यता आप जो फॉर्म अप्लाई करेंगे पोस्ट गुड़े बाहर शिक्षा योग्यता कौन रही देखो टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल देखो आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट करेंगे साइंस रे देखो देखो कौन कौन रही फिजिक्स कि इलेक्ट्रोनिक्स कि कंप्यूटर साइंस कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कि इंस्ट्रूमेंटेशन तापर देखो कि आप बीएससी करेंगे इलेक्ट्रोनिक्स कंप्यूटर साइंस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इंस्ट्रूमेंटेशन कि आप डिप्लोमा करेंगे। देखो डिप्लोमा इंजीनियर करेंगे जेकोसी ट्रेड रे कौ ट्रेड देखो कंप्यूटर कि फिजिक्स देखो फिजिक्स नुहे कंप्यूटर कि इलेक्ट्रोनिक्स कि आईटी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ये सब ट्रेड करते आपने फॉर्म अप्लाई करेंगे। से देखो जो मैंने आईटीआई करते देखो 10वीं पर आईटीआई करेंगे फिटर कि इलेक्ट्रीशियन कि इलेक्ट्रोनिक्स देखो इंस्ट्रूमेंट मेकानिक मेकाट्रोनिक्स मेकानिक डीजेल मेकानिक जो अप्लाई कर आईटीआई करते से अप्लाई करेंगे। देखो ओल्डर कि मेसीनिस्ट ट्रेड जब आप आईटीआई करते अप्लाई करेंगे। डिटेल दिखाई देखो ओल्डर ये ट्रेड रही देखो भलसे देखो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रही कौन बीएससी करेंगे आदि आप डिप्लोमा कर अप्लाई करेंगे बीएससी करते अप्लाई करेंगे सिग्नल 1 टेक्नीशियन ग्रेड 1 सिग्नल जब आप आईटीआई करेंगे टेक्नीशियन ग्रेड 3 अप्लाई करेंगे। ट्रैक मशीन देखो तले दिखाई कैटेगरी अनुसार दिखाई से देखो ये दिया देखो ट्रेड बहुत रही देखो मुझे देखा दूसरी अलग अलग रही से अनुसार आप प्रिपेरेसन करेंगे। यहाँ देखिए ब्लैक स्मिथ देखो जो मैंने ब्लैक स्मिथ अप्लाई करेंगे ये देखो तापर देखो टेक्नीशियन ग्रेड ब्रिज देखो ये रही देखो आपने कौ ट्रेड आप पाठ पढ़ुं से अनुसार अप्लाई करेंगे। देखो बहुत रही आप देखा दूसरी इलेक्ट्रिकल देखो बहुत रही देखो तो आपने कौ डिपार्टमेंट अप्लाई करना चाहते भलसे पढ़ी अप्लाई करेंगे। डिटेल्स कले बहुत बड़ा लॉन्ग वीडियो हम यहाँ देला देखो आपण कौ बोर्ड रे केतटा वैकेंसी रही जोन अनुसार से अनुसार आप चेक करेंगे। देखो अपने भुवनेश्वर बोर्ड देखो प्रथम आप भुवनेश्वर बोर्ड रे कौटी केतटा वैकेंसी रही देखो कौ कैटेगरी में केतटा वैकेंसी डिटेल दिखाई देखो ये
ସବୁ ବୋର୍ଡ଼ରେ ବାହାରିଛି, ତେଣୁ ସେ ଆପଣ ଦେଖିକି ଆପ୍ଲାଏ କରିବେ। ଇଏ ଥିଲା ରେଲୱେ ତରଫରୁ ବାହାରିଥିବା ଚାକିରି ବିଷୟ ଡିଟେଲ୍ସ। ଯଦି ପ୍ରଥମ କରି ଆପଣ ଏ ଚ୍ୟାନେଲଟି ଦେଖୁଛନ୍ତି, ଯଦି ପୂର୍ବରୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନାହାନ୍ତି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରନ୍ତୁ। ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ଅଲ୍ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଅନ୍ କରନ୍ତୁ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଏ ଚ୍ୟାନେଲ ଯେଉଁ ଇନଫର୍ମେସନ୍ ଦିଆଯାଉଛି ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ପ୍ରଥମେ ପହଞ୍ଚିପାରିବ। ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଲାଇକ୍ ମଧ୍ୟ କରନ୍ତୁ ଆଉ ସେୟାର ମଧ୍ୟ କରନ୍ତୁ। ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ।